एक टनल है जिस टनल के अंदर हमें 2 ट्रक लेने के लिए आ रहे हैं। उस टनल में हम लोग चुपचाप से एंट्री करेंगे और जल्दी से अपनी चारों गाड़ियों को ट्रक के अंदर छुपा के वहां से भाग जाएंगे। ये हेलीकॉप्टर का कितना तगड़ा बंदा है, पर वेट कर रहा था। बट वेट, सामने वो जो 2 ट्रक हैं जो हमें लेने के लिए आए हैं लेस्ट्रो की तरफ से, उन दोनों ट्रक को मैंने देख लिया है। तीनों गाड़ियां अंदर चली गई, बस मेरी बारी है भाई। इन तीनों में तो तगड़ी स्किल थी, मेरे को एकदम आराम से गाड़ी को अंदर एंटर कराना है, कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। परफेक्ट, गाड़ी एंटर हो चुकी है और अभी हम लोग यहाँ से सेफली निकल सकते हैं, अगर पीछे किसी पुलिस वाले ने ना देखा हो तो। हेलीकॉप्टर वेट कर रहा था बट हेलीकॉप्टर को ट्रक के ऊपर बिल्कुल शक नहीं गया।